यार माई फैमिली इज अ ग्रेट इंडियन फैमिली. फर्स्टली यार जो पहली फिल्म मैंने थिएटर में देखी थी वो DDLJ थी. तो जो पहली फिल्म एज अ किड मैंने बड़े पर्दे पे देखी थी वो अ यशराज फिल्म. बिल्कुल सो ट्रू दैट टू बी गुड एक्टर्स ग्रेट एक्टर्स यू हैव टू बी अ ग्रेट ह्यूमन बींग एंड दीज गाइज आर एग्जाम्पल्स ऑफ दैट. नो इट इज ट्रिकी, इट इज ट्रिकी बिकॉज यू टेंड टू ओवर थिंक अ लॉट. आप अपने आप ही प्रेशर बहुत ले लेते हो. अच्छा किसी को हंसाना है तो फिर आप वो प्रेशर ले लेते हो. आप वो कुछ ज़्यादा सोचने लग जाते हो कि अच्छा कैसे हंसाएं. मुझे किसी ने भी नहीं कहा था ये मसान आने से पहले कि पहली बात तो तुम हीरो जैसे दिखते हो और दूसरा कि तुम्हें हीरो बनना चाहिए. Hello to everyone who's watching me at Movified. I'm Amar and today I'm with an actor who is an expert in doing everything which he does or touches. He's a mind-blowing actor, the right kind of man we need to teach the other men how it is done, and also someone who teaches me how to be a pure human first and rest everything comes later. Hello Vicky sir, how have you been? I've been very very good and always a pleasure talking to you Amar. Yeah, same, always a pleasure. Thank you firstly for always being so kind and so supportive to me. It is very rare in today's time that a person never forgets the people who they have met and or always supportive no matter what. I can say the same thing about you, and like I was mentioning earlier, Amar has been always been the first person to always give me a review, a feedback, a note of encouragement, everything, every time something new comes up. So thank you so much for that, Amar. First things first, the trailer of The Great Indian Family looks very complete. जैसे पहले trailers होते थे 90s और early 2000s में, को पूरे complete trailers होते थे. और so it is very heartfelt and simple at the core. So when you heard the script, was it at instant yes? And also we need family entertainers right now. So what was your mind space after you? It was yeah. Firstly यार जब मैंने film पहली बार सुनी तो I was pleasantly surprised for this film to be written and come out from Vijay Krishna Acharya ji, who's in the past directed films like Tashan, Dhoom, Thugs, which are like big scale action films. And then from all of a sudden to come this heartland, small town, sweet story, talking about a very important subject, yes, in a very entertaining way, and very family oriented. Which I found was a very like a this is not what I had in my mind when I heard ki yaar wo narrate karna cha rahe hain koi film. So uske baad actually it was obviously an instant yes because all the beat points in the film I was fully following. It was landing well and it was affecting me in the right way. Chahe wo funny moments ho, chahe wo Bhajan Kumar ke jagrate ho, jagrans ho, ya fir wo emotional conflicts ho family ke. I was relating it to like you know with my own family. I immediately after the film like the narration ended, I wanted to go back home and talk to my family about the film. कि यार इसमें भी ना वैसे कैरेक्टर हैं जैसे हमारे फैमिली में है, वैसी एक इंसिडेंट है जैसे हमारे साथ नहीं हुआ था. सो आई फेल्ट कि यार अगर यू नो व्हेन दिस फिल्म कम्स आउट मे बी व्हेन द फिल्म पीपल वॉच द फिल्म विद देयर ओन फैमिलीज दे विल बी एबल टू रिलेट लाइक दैट. यू विल कम इनटू द थिएटर्स टू वॉच दिस त्रिपाठी फैमिली बट go back home discussing more about your own great Indian family and the greatness in your own family. But sometimes we take it for granted. We find it mundane ki yaar hamare mein kya special hai. Hum mein special nahi, special to unme hota hai. Bilkul, wo movies realize kara rahe the. Exactly. So I'm hoping ki you know logon ke saath wo logon pe wo asar ho film ka ki wo they get to realize their own greatness in their own families. Bilkul. Which there is I feel in every Indian household. Bilkul. I hope the same. This is your first collaboration with the iconic Yashraj Studios. Jee. Also your first all-out family entertainer in 10 years. So how different and special is it to be a Yashraj hero? Firstly, yaar, जो पहली फिल्म मैंने थिएटर में देखी थी वो DDLJ थी. Oh, wow. तो जो पहली फिल्म एज अ किड मैंने बड़े पर्दे पे देखी थी वो यशराज फिल्म. बिल्कुल. उसके बाद टू बिकम अ यशराज हीरो इज लाइक अ बिग ब्यूटिफुल सर्कल यू नो गेटिंग कंप्लीटेड. हर एस्पायरिंग एक्टर एक सपना देखता है कि कभी यशराज की एक फिल्म करने का मौका मिले. एग्जैक्टली. सो तो वो सारे यू नो वो करेक्ट टिक बॉक्सेस हो रहे हैं एंड दे हैव बीन पायनियर्स इन फैमिली एंटरटेनर्स यार. वो मतलब डेकेड आफ्टर डेकेड्स दे हैव बीन ब्रिंगिंग इंडियन फैमिलीज टू द सिनेमा हॉल्स टू द बिग स्क्रीन्स एंड मेकिंग देम एंटरटेनिंग देम making them you know realize the true power of family values, Indian family values. Okay. And for them to bring out a film like The Great Indian Family is their home ground. And for me to be part of their home ground is a truly special feeling for me, my family, and just like you know
लगता है कि हाँ यार ड्रीम्स डू कम ट्रू. बिल्कुल, आप यू फिट दैट मोल्ड परफेक्टली. एवरी जनरेशन आई बिलीव हैज वन कंप्लीट एक्टर हु कैन डू इट ऑल, डांस, इमोट, एक्शन, एवरीथिंग. आई फील आफ्टर ऋतिक रोशन and Ranbir Kapoor, you are the actor of this generation. So sweet, yeah, thank you. So what is your acting process? Kuch log kehte hain acting is bahut sara pehle ka work, kuch log kehte hain acting is action reaction. What is your acting process? I don't think acting ke process ko ek form mein dhala ja sakta hai ki ye ek tarika hai acting karne ka. I think that gets dictated, the process gets dictated by the film that you're doing, by the character that is there that you have to डू. तो वो हर कैरेक्टर के लिए, हर फिल्म के लिए एक अलग होता है प्रोसेस. और ज़रूरी नहीं कि हर एक में एक इंटेंस सा कुछ प्रोसेस भी हो. कई बार जस्ट बीइंग स्पॉन्टेनियस एंड बीइंग इन द मोमेंट एंड हैविंग फन इज ऑल दैट यू नीड फॉर अ कैरेक्टर. सो दिस वाज वन सच फिल्म फॉर अ चेंज आफ्टर डूइंग अ फ्यू सीरियस फिल्म्स. आई वाज ऑन द लुकआउट एंड क्रेविंग फॉर अ फिल्म लाइक दिस जहाँ पे मुझे या समथिंग लाइट करने का मौका मिले, थोड़ा सी वाइब्रेंसी हो, खुश रहूँ, मस्ती मजाक हो, माहौल लाइट रहे और जहाँ पे एक बहुत इंटेंस प्रोसेस की रिक्वायरमेंट ना हो. सो आपकी आदत भी है, आप सबको एकदम जैसे मिलते हो तो फिर उनको इतना कंफर्टेबल कर देते हो, हंसाते ही रहते हो. हाँ मतलब वो एक्चुअली सेट पे यार विद द लाइक्स ऑफ मनोज जी, कुमुद मिश्रा जी एंड द एंटायर कास्ट, अलका जी, वो माहौल भी वैसे ही था कि यू नो कि एक जो आपको माहौल एक इस फिल्म में लग रहा है वो वही ऑफसेट भी यही माहौल होता था कि समोसे चाय चल रहे होते थे, कोई घर से कुछ अपना खाना ले आया है और अपनी गप्पे बातें चल रही हैं, तो माहौल भी वैसा बना हुआ था. बिल्कुल. ओके, मसान आने से पहले बहुत लोग आई एम श्योर आपको कहते होंगे कि विक्की तुम्हें हीरो बनना चाहिए, तुम हीरो जैसे दिखते हो, हीरो बनना चाहिए. आप उस टाइम उनको क्या कहते थे? मुझे किसी ने भी नहीं कहा था मसान आने से पहले कि पहली बात तो तुम हीरो जैसे दिखते हो और दूसरा कि तुम्हें हीरो बनना चाहिए. तो ये तो मैंने कभी नहीं सुना था, कभी कोई बोलता नहीं था. इनफैक्ट लॉट ऑफ कन्विंसिंग पावर लगती थी जब मैं बोलता था कि यार मुझे यार एक्टिंग करनी है, मुझे एक्टर बनना है. तो इट यूज टू बी द अदर वे अराउंड. अच्छा, ऐसा है. ओके, बट मुझे लगता है जब आई हैव सीन मसान सो मेनी टाइम्स, यू लुक लाइक दैट परफेक्ट चॉकलेट बॉय जिसने एंट्री मारी है एकदम. TJIF is also a light-hearted comedy. Yeah. Your comic timing of late has been on point. It is said that it is the most difficult genre to pull off for an actor. You agree or it comes easy to you? No, it is tricky. It is tricky because you tend to overthink a lot. आप अपने आप ही pressure बहुत ले लेते हो. अच्छा किसी को हंसाना है तो फिर आप वो pressure ले लेते हो, आप वो कुछ ज़्यादा सोचने लग जाते हो कि अच्छा कैसे हंसाएं. तो वो ease चली जाती है. कई बार वो ease, वो कहते हैं ना कि वो simplicity is the toughest thing to achieve. तो इस कॉमिक में भी वही होता है कि अभी भी मैं सीख ही रहा हूँ, ऐसा नहीं कि कोई वेटरन बन गया हूँ. बट हाँ, एक चीज़ जो मैंने सीखी है कि वो ये है कि जितना आप ईज से ले सकें और वो प्रेशर ना लें कि किसी को हंसाना है या कॉमेडी निकालनी है, उतना इट वर्क्स इन योर फेवर. बट येस ऑफ कोर्स देयर इज अ लॉट टू ग्रो अबाउट, लाइक फॉर मी एज एन एक्टर इन कॉमेडी. जब मैं अपनी मम्मी को बोलता हूँ कि मम्मी ये मूवी देखो जाके, तो बस वो यही कहते हैं कि अमर मूवी एंटरटेनिंग हो प्लीज, प्रीची ना हो, क्योंकि उनके ऑलरेडी दिन इतने लंबे रहे हैं और हमारे लिए, उनके लिए मूवी देखना मतलब एंटरटेनमेंट. TJIF हैज दैट क्वालिटी सिमिलर टू दम लगा के हैशा, जो एकदम फुल ऑन एंटरटेनिंग. तो हाउ वाज द वाइब ऑन द सेट? क्योंकि कहते हैं अगर सेट पे वाइब बहुत अच्छी है तो इट रिफ्लेक्ट्स ऑन द स्क्रीन आल्सो, इफ एवरीवन इज हैप्पी. नहीं, मैं भी वो मानता हूँ कि वो कहीं ना कहीं वो दैट बिकम्स द एक्स फैक्टर इन अ फिल्म वेयर यू नो द एनर्जी ऑन सेट वाज गुड. तो वो एनर्जी कहीं ना कहीं वो रिफ्लेक्टिव हो जाती है. बट यार माहौल तो सेट पे जैसे मैंने पहले बताया बहुत ही अच्छा था. बहुत हमारी गपशप चलती थी और एक एनर्जी बहुत अच्छी एक्सचेंज हो गई थी बिटवीन द सीनियर एक्टर्स एंड मानुषी एंड सृष्टि एंड ऑल ऑफ अस. एंड वी ऑल कम फ्रॉम लाइक यू नो, एक होता ना कि एक वो जो मसाले की एक वो गोल सी धानी होती है ना जिसमें लाल मिर्च, हल्दी, ये वो अलग अलग तरीके के होते हैं. तो वी हैड लाइक थिएटर वेटरन्स, वी हैड सृष्टि हु इज लाइक यू नो ग्रेट ऑन द इंटरनेट कंटेंट क्रिएटर, देन देयर इज मानुषी हु इज बीन मिस वर्ल्ड, देन आशुतोष है एक जो मेरे दोस्त का रोल निभा रहे हैं, वो जर्नलिस्ट रह चुके हैं. देन देयर इज भुवन हु इज अ ट्रेंड एक्टर एट FTI. सो एक ना वो बहुत ही एक मिक्स्ड बैग था व्हिच वाज कमिंग टुगेदर. हां, तो बड़ा मजा आया. ओके. I feel rather believe that this industry has the power to change people as they see success. You are still the same. Right from when I had talked to you for Razi till now, you haven't changed at all. And that is your USP. What is your mechanism to remain sane and most importantly sane? I think yaar, all credit goes to my family, my friends, my loved ones whom I'm surrounded with. I agree. Because I think
इसमें मेरा कोई हाथ नहीं है. I think somewhere they are the people who keep reminding me of who I am all the time. And उनके ज़रिए मुझे हमेशा पता लगता है कि हाँ यार this is who I was, this is who I am. And I feel a person should keep evolving and not changing. So it's all thanks to them and they should be getting all the compliments for this. Thank you, Uncle Auntie. The cast is a talent heap, right from Manoj Bhava sir to Alkami ma'am. What was your takeaway from this bunch of actors? A very secure set of actors, I believe. I think that word, security. Just they are. I think ek cheez jo pehle bhi wo you know, it's like so true that to be good actors, great actors, you have to be a great human being. And these guys are examples of that. Manoj ji ho gaye, Alka ji, Kumud ji, the entire cast. Matlab wo genuinely itne real aur acche log hain ki unki achhai na unke performance mein jhalakti hai. Jitna unka man saaf hota hai, ek actor ka jitna man saaf ho, उतना ही उसकी आँखों में सच्चाई दिखती है, उतना ही उसका वो जो भी वो कैरेक्टर बनना चाहता है वो उसमें सच्चाई दिखती है. तो वो हमेशा जब भी यू गेट टू वर्क विद सीनियर एक्टर्स, दैट इज़ माय बिगेस्ट टेक अवे कि यार हाँ यार, एंड दैट इज़ वन कॉमन थिंग यू फाइंड इन एवरीवन जो इतने सालों तक रहे हैं एंड दे आर सेलिब्रेटेड फॉर देयर परफॉर्मेंसेस, कि उनका वो एक ना वो एक वो साफ मन से आते हैं. उनकी नीयत बहुत साफ होती है. एग्जैक्टली. तो वो सबको साथ लेकर चलते हैं, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट आई फील. ओके. ऑल्सो एवरी फिल्म टीचेस सम एक्टर अबाउट देयर क्राफ्ट. ओके, आई कैन डू दिस ऑल्सो. मुझे नहीं पता था मैंने कर लिया. तो व्हाट डिड द ग्रेट इंडियन फैमिली टॉट यू? आई थिंक टू जस्ट ओपन अप माई विंग्स अ लिटिल एंड जस्ट दैट फ्लेयर. एक होता है ना, एक जो आपने जैसे कहा, एक वो कमर्शियल फैमिली एंटरटेनर्स का एक फ्लेयर होता है कि आप थोड़ा सा आप वाइब्रेंट हो सकते हो, थोड़ा सा आप लिबर्टी ले सकते हो, एक थोड़े से वाइब्रेंसी की, विच सीरियस इंटेंस रोल्स डोंट गिव यू द लिबर्टी ऑफ. करेक्ट. तो वो ऐसे जब अपॉर्चुनिटी मिलती है तो एक थोड़ा सा आपको हाथ पैर खोलने का, पंख खोलने का अपना मौका मिल जाता है व्हेन यू गेट टू प्ले अ कैरेक्टर लाइक भजन कुमार. The film looks like it has family values parameter on point. You have been raised by amazingly two wonderful humans, your parents. It shows. Tell something about your family and how a normal day at a Kaushal's residence looks like. Yaar, my family is a great Indian family. they are, you know, as special as any other Indian family, I feel. We are taught the same values which is taught in every other household, and I think the special thing about all Indian household is our togetherness, you know. It becomes a very essential part of us. Safe space. We agree or we disagree. We could be in disagreement or in conflict for some time, in temporarily, but it may take days, weeks, months or years, but we do come back to that reality that a family is our roots, you know. And wo aap, you know, you can fight with that thought, but it is the truth. वो आपको एक जो सुकून एक फैमिली देती है वो इज अनडिनाइबल. यू नो, वो सुकून वहीं से आता है और वो सुकून इरिप्लेसेबल है. वो खुशी इरिप्लेसेबल है. वो आप ढूंढते रह जाते हो हर जगह से, पर वो नहीं मिलेगी कहीं और से, वो फैमिली से ही मिलती है. सो वो जो रूट्स होते हैं ना, वो बड़े ज़रूरी है. वो कभी कभी होता है कि सिर्फ घर जाना है. अभी मैं गया था रक्षा, वो सुकून वहीं से मिलेगा. वो कई बार होता है कि आपको लगता है कि यहाँ से वो मिल जाएगा, वहाँ से मिल जाएगा, पर वो घर जाके अपनी फैमिली के साथ बैठकर दो पल ही वो ही फिर आपको लगता है कि हाँ, ये ग्राउंड जीरो पे आप आ गए हो, ये घर आ गए आप. बिल्कुल. नाउ लास्टली आई विल प्ले अ गेम विथ यू विच आई ऑल्सो प्लेड विथ कैटरीना अर्लियर व्हेन शी वाज प्रमोटिंग जीरो. मैंने एक गेम उनके साथ खेला था, सिमिलर डोमेन, और उनके आंसर्स ऐसे थे उफ, इतने ये मतलब, आपने मुझे पहले नर्वस कर दिया कि बताओ. वो उनके आंसर थे लाइफ लेसन्स टाइप. वो इंटरव्यू में से लोग चंक निकाल के अभी भी वो मोटिवेशनल पेजेस में डालते रहते हैं कैटरीना के आंसर. बताओ. सो द गेम इज कॉल्ड द ग्रेट इंडियन फैमिली प्रॉब्लम्स एंड विकीज सॉल्यूशंस टू इट. ठीक है. सो आई विल गिव यू अ नॉर्मल डे टू डे प्रॉब्लम व्हिच वी फेस इन आवर फैमिलीज एंड यू कैन गिव द सॉल्यूशन. यार मैं बड़े बोरिंग फिलोसॉफिकल जवाब दूंगा, पर बताओ, आई ट्राई. ठीक है, करते हैं. ओके. सो फर्स्ट इज, when you are truly madly deeply in love with the right person and want to get married to him or her, but your family is against this thing kyunki usko jante nahi hai, so what would you do to solve this or suggest this to a person who is facing this? Main kahunga start with making them meet each other.
जितने वो फेमिलियर होंगे, जितना वो जानेंगे उतना समझेंगे. सो आई थिंक पहला स्टेप तो शुड बी कि उनकी रादर देन यू टेलिंग देम कि वो कैसे हैं योर अदर हाफ, यू शुड गेट देम टू मीट ईच अदर. समटाइम्स यू नो वहीं पे बात सब समझ जाते हैं वो. सो आई थिंक दैट वुड बी अ ग्रेट फर्स्ट स्टेप. ओके परफेक्ट. व्हेन वन रीचेस 30, जैसे आई हैव रीच 30, एवरीवन राइट फ्रॉम आंटी अंकल सब मेरे से भोपाल में जाता तो यही पूछते हैं कि अब शादी कर लो, अब तो कर लो, कोई है तो बता दो, हम करवा देते हैं. तो उनको क्या बोलें कि हमें अभी नहीं करनी, और उनको उनको क्या बोलें कि वो ये ना बोलें? उनको बोल सकते अगली बार मैं जब आऊँगा ना मैं पक्का बता दूंगा. अगली बार मैं जब आऊंगा ना, और ये अगली बार आप कुछ समय तक चला सकते हैं, कुछ साल तो, 2-3 साल तो निकल सकते हैं इसमें. बिल्कुल बिल्कुल, आई विल यूज दैट. व्हेन योर फैमिली फोर्सेस यू टू टेक अ डिग्री इन एडमिशन इन एन इंजीनियरिंग कॉलेज और अ मेडिकल कॉलेज, बट यू वांट टू बी एन एक्टर और एन आर्टिस्ट, वो वाले फील नहीं कर रहे, पर उनको लगता है वही सिक्योर है. यार ये थोड़ा डिफिकल्ट है, बिकॉज ये थोड़ा सेंसिटिव भी है, और ये थोड़ा मामला, मतलब सबकी अपनी अपनी स्ट्रगल्स होती है इसमें. वो भी गलत नहीं होता है, वो भी गलत नहीं होते हैं. एंड ये जेन्युइनली, मतलब इनका भी होता है कि यार कम से कम एक बेसिक पढ़ाई हो जाए, ताकि यू नो एक अच्छा प्लान भी हो सबके पास, वेयर द पेरेंट्स फील सिक्योर कि यार चल ठीक है, कल को ये इवन इफ ही इज फॉलोइंग हिज ड्रीम्स, एक प्लान भी हो सकता है. सो इसमें यार ये थोड़ा सा, इट्स वेरी सब्जेक्टिव टू दैट पर्टिकुलर फैमिली. सो उसमें मैं एक जनरल एक आंसर देना बड़ा मुश्किल है इसमें. आई एग्री, मैंने इंजीनियरिंग करी और मैंने फील्ड छोड़ दिया, मेरे मम्मी पापा आज भी यही बोलते हैं मुझको. हाँ, लाइक मैंने भी सेम, मैंने इंजीनियरिंग की, ग्रेजुएशन कंप्लीट की और एक्टर बना हूँ, बट लकीली मेरे घर पे वो इशू हुआ नहीं. तो हर घर की अपनी कहानी होती है, तो वो आई कांट गिव अ जनरल आंसर. ओके नेक्स्ट, व्हेन यू फाइंड आउट दैट योर सिबलिंग इज द मोर लव्ड चाइल्ड ऑफ द पेरेंट्स, उनका सगी बहन है, सगा भाई ज्यादा पसंदीदा है. देखो कुछ कुछ बातों पे डिप्लोमेसी वर्क करती नहीं है. ये बात पे तो युद्ध हो जानी चाहिए. बिल्कुल. सिबलिंग से. हाँ. माँ बाप से नहीं, सिबलिंग से युद्ध हो जानी चाहिए, और बिल्कुल कंपटीशन हो जाना चाहिए, और बिल्कुल अखाड़े में आके कम्पीट करना चाहिए कि ये तो गलत हो रहा है. सुन लो सब, जो भी सिबलिंग्स को प्रॉब्लम आ रही है, एंड जब 30 के बाद भी यू नीड परमिशन फ्रॉम पेरेंट्स टू गो आउट फॉर अ ट्रिप विद योर फ्रेंड्स, वो अभी भी उनके साथ मिलता है. 30 के बाद भी अगर परमिशन लेनी पड़ रही है तो फिर पेरेंट्स को भी साथ ले जाओ. फिर तो उनको भी पार्टी कराओ, उनको भी ट्रिप पे ले जाओ, गोवा चलो मम्मी. फिर ही वो बोले, या तो वो बोलेंगे हमें भी बड़ा मजा आ रहा है, ठीक है हम समझते हैं क्यों लेट हो रहे हो, क्यों गोवा जा रहे हो, या तो बोलेंगे भैया तौबा तू ही जा, मैं नहीं आ रहा आपके साथ. दैट माइट वर्क. एंड लास्टली, व्हेन योर पेरेंट्स से कि हम द ग्रेट इंडियन फैमिली ओटीटी पे आने के बाद ही देखेंगे, तुम अभी थिएटर्स में अभी तुम चले जाओ. हाँ तो तो मैं क्या कहूँगा, आ जाओ, रिक्वेस्ट है, बाकी तो आप ही डिसाइड करेंगे, आप ही मालिक हो. कस्टमर मालिक होता है, ऑडियंस मालिक होती है. आपकी इच्छा है, पर ये फिल्म एक थिएटर के लिए बनी है और एक फैमिली व्यूइंग के लिए बनी है, तो प्लीज़ अपने फैमिलीज को थिएटर में लेके आइए और पूरा आनंद उठाइए. बिल्कुल, मेरा कहना है विकी कौशल इज़ द रीज़न इनफ टू वॉच दिस फिल्म. It's a family entertainer. All the best for the movies. Thank going you to be super successful. And thank you for being thank you. Thank you so much. Thank you. Yeah. Thank you.